हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं आज आपको पतंजलि दिव्य पेय का रिव्यू दे रही हूँ। पतंजलि दिव्य पेय में ढेर सारी जड़ी बूटियां और विटामिन सी। पतंजलि दिव्य पेय आपके इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाता है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को सुधारता है, वेट लॉस करता है और अगर आप इसको रोजाना ले रहे हो तो आपको सर्दी खांसी जैसी प्रॉब्लम्स नहीं रहेगी। जब आप इसको पहली बार लोगे और आप इसको ओपन करके देखोगे तो आपको ऐसे लगेगा कि आपने इसको लेके गलती की या ये कड़वा होगा या शायद आप इसको पी नहीं पाओगे। ये चाय की तरह बिल्कुल नहीं दिखता है, ये जड़ी बूटियों की पाउडर की तरह दिखता है। लेकिन ट्रस्ट मी, अगर आप इसको एक बार पियोगे तो आप इसको जरूर कंटिन्यू करोगे क्योंकि ये कोई भी चाय से ज्यादा बहुत ही टेस्टी और बेहतर है। अब इसको बनाते कैसे हैं? वैसे ही जैसे कि आप कोई भी अन्य चाय बनाते हो। आपकी आवश्यकता अनुसार पानी लीजिए, इसका पाउडर लीजिए, दूध लीजिए और शक्कर लीजिए। उसी तरह उबालिए जैसे कि आप चाय उबालते हैं। फ्रेंड्स, आप इसको एक हर्बल टी बोल सकते हैं या आप इसको चाय बोल सकते हो या एक हेड ड्रिंक बोल सकते हो। आप इसको एक बार जरूर ट्राई करके देखें और मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू। गुड डे। ओम नमः शिवाय।